अब आवाज़ आनी बंद हो गई है। जो पहले गड़गड़ की आवाज़ आ रही थी, गड़गड़ गड़गड़ की आवाज़ आ रही थी, वो अब आनी बंद हो गई है। इसका एक क्रैंप चेंज हुआ है और उसने इसका स्टीयरिंग भी चेंज करने के लिए बताया, लेकिन मैंने स्टीयरिंग अभी इसका चेंज नहीं कराया, सिर्फ क्रैंप चेंज कराया, तो आवाज़ काफ़ी ज़्यादा कम हो गई है।